अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, ये जो मैं आज आपके लिए एक वीडियो लाया हूँ, ये बहुत ही स्पेशल वीडियो जिसमें मैं आपको दो ऊँट दिखाऊंगा। तीन ऊँट हैं बल्कि, जो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हैं। इनके ऊपर आप कलर भी देख सकते हैं कैसे खूबसूरती के साथ इन्होंने कलर किया हुआ है। ये वाइट कलर का ऊँट है, ये बहुत प्यारा ऊँट है। ये देहात में लोगों ने रखे हुए हैं। ये इनके ज़रिए इनका बकरियों का फार्म है मिनी, यहाँ पर उनकी ये खुराक वगैरह लेके आते हैं, घास वगैरह। ये देखें, बच्चे ने इसको पकड़ा हुआ है ताकि इसकी मैं अच्छे तरीके से वीडियो बना सकूं। ये देहाती बच्चे हैं, ये डरपोक नहीं होते। जो शहरी बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा डरपोक होते हैं। तो मैं अभी आपको इसको दूसरी साइड भी दिखाऊंगा, इसकी दूसरा ऊँट भी दिखाऊंगा जो ब्राउन कलर का है। ये देखें, ये भी खूबसूरत ऊँट है। इसके ऊपर इन्होंने कलरिंग वगैरह की हुई है। इसकी कोहान पे देखें, डिज़ाइन वगैरह बनाए हुए हैं ताकि ये इनकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर सकें। एक ये है, एक ये वाला है। माशाल्लाह ये सेहतमंद भी बहुत है। इनकी बहुत ज़्यादा ये खुराक वगैरह डालते हैं। ये इसके ऊपर आप रेडी के ऊपर देख सकते हैं, इनकी खुराक वगैरह पड़ी हुई है, घास वगैरह और साइलेज किया हुआ खुराक जो इनको बहुत ज़्यादा ताकत देती है। ये इसके गले में ये हार वगैरह भी डाला हुआ है ताकि इसकी खूबसूरती में बहुत ज़्यादा इजाफा हो। ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। तीसरा उस साइड पे खड़ा हुआ है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, वो देखें। ये तीसरा ऊँट है जी। ये इनको अलग-अलग इन लोगों ने बांधा हुआ है ताकि ये आपस में लड़े ना। ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत और सेहतमंद ऊँट हैं तीनों। ये इनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं क्योंकि इनके ज़रिए ये काम वगैरह लेते हैं। इनका पेंटिंग वगैरह भी की हुई है इनकी खूबसूरती में इजाफे के लिए। ये गर्दन पे पीर पठान लिखा हुआ है। व्यूअर्स, आप हमारी वीडियो देखने के बाद हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारा चैनल पेट्स डिस्कवरी ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिए। वीडियो देखने का शुक्रिया।